हेलो दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग। आपका स्वागत है हमारे चैनल की पहली फाड़ू एपिसोड का। यह वीडियो होने वाला है बहुत ही डरावना। अगर आप कमज़ोर दिल वाले हो तो इसे मत देखिएगा। आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधा चलते हैं पहली वीडियो पर। आज की हमारी पहली वीडियो रात के वक्त एक सीसीटीवी कैमरे में रिकॉर्ड की गई थी। यह सीसीटीवी कैमरा एक ऐसे घर में लगा था जहां पर एक हस्बैंड वाइफ रहते थे। रात के 1 बजे उनके सीसीटीवी कैमरे में यह चीज़ रिकॉर्ड हो जाती है जिनकी उन्हें बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी, और आप भी नहीं चाहोगे कि रात के वक्त कुछ ऐसा हो। हम लोग देख सकते हैं कि लड़की अपने आप उठ जाती है और फिर कमरे के कोने में जाके चिल्लाने लग जाती है। पति उसकी आवाज़ सुन के बहुत ज़्यादा डर जाता है, और ऐसी आवाज़ जब रात को आए तो किसी की भी पैंट गीली हो सकती है। वह आदमी बाहर भागता है, लेकिन थोड़ी देर बाद वह आदमी उड़ता हुआ कैमरे के ऊपर आ जाता है और कैमरा नीचे गिर जाता है। हम फिर उस लड़की को देख सकते हैं, लेकिन एकदम ही वह कैमरे के सामने आ जाती है। आपको क्या लगता है इस वीडियो के बारे में, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज की हमारी दूसरी वीडियो जापान से आई है। जब कुछ दोस्त रात को पार्टी से वापस आ रहे थे तो रास्ते में उन्हें एक घर नजर आया जिसकी खिड़की पर एक अजीब सी चीज़ खड़ी हुई थी। तो वह उस घर के अंदर चले गए ताकि वह देख सके कि उस घर में है क्या। लेकिन शायद यह उनकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी, क्योंकि उस घर में जो उनके साथ हुआ वह कभी भूल नहीं पाएंगे। What the heck's going on? What the heck's going on? Wait, no, I'm not going. We have to get out of here. If you're not gonna come with us, then just stay here. Fine, I will. We need to go find a girl.
You know what? We'll come pick you up after. Where'd she go? Joe? You know what? Whatever. We'll get her after. Just messing with us anyway. Get up here. Oh my God. Let's get out of here. I'm scared. What the hell? I'm scared. Is he in there? The light's working. What the hell's going on in this house? Right. I heard Kai. Where is he? What? How? Ah! What are you guys doing here? Come on, we've been looking all over for you guys. Let's go, guys. Come on. हम लोग खिड़की पे एक लड़की खड़ी हुई देख सकते हैं जो कि अजीब सा व्यवहार कर रही है और घर के अंदर जाने पर पहले तो दरवाज़ा अपने आप बंद हो जाता है और उसके बाद एक लड़की खड़ी हुई नज़र आती है जो वह लोग नोटिस नहीं कर पाते। उसके बाद वह लड़की उन्हें वापस जाने को कहती है लेकिन वह उसकी बात नहीं सुनते और कोई उस लड़की को खींचता हुआ ले जाता है। फिर हम सीढ़ियों पे एक अजीब सी आकृति को देखते हैं जो उनकी तरफ बढ़ रही है और यह कई बार होता है। आखिर उनके साथ क्या हुआ यह कोई नहीं जानता। Working? What the hell's going on in this house? I heard Kai. Where is he? हमारा तीसरा वीडियो जो है वह तो आपके रोंगटे खड़े करने के लिए तैयार बैठा है क्योंकि इस वीडियो में बहुत सी चिल्लाने की आवाज़ें हैं जो कि एक पेट्रोल पंप के कुछ कर्मचारियों को सुनाई दी थी, वो भी रात के वक्त। वह जब उस आवाज़ का पीछा करते हुए गए तो उन्हें उधर कुछ भी नहीं मिला, लेकिन यह आवाज़ें इतनी खतरनाक थी कि रात के वक्त अगर कोई इसे सुन ले तो उसकी पैंट गीली तो होगी ही होगी, साथ में पीली भी हो जाएगी। तो डायपर पहन लीजिए इस वीडियो को देखने के लिए। Madre, la neta ya me está dando miedo, güey. No mames. Vamos a ver las bodegas, no mames. La madre. Madre, ya me dio escalofrío. A ver, vamos para allá, güey. Pues la neta ya me está dando miedo, güey. Madre. No hay nada, güey. Madre, Rafael, mejor vámonos, güey. No hay ni madres en la esa, güey. हमारी चौथी वीडियो जो है वह कुछ यूट्यूबरों के द्वारा रिकॉर्ड की गई है। इस वीडियो में वह यूट्यूबर्स एक हॉस्पिटल को इन्वेस्टिगेट कर रहे थे, लेकिन उसी वक्त उनके सामने एक लड़की आ जाती है जिसे वह देख के हैरान नहीं होते क्योंकि पहले भी उनके सामने ऐसी चीज़ें आ चुकी थी। लेकिन उसके बाद जो होता है वह तो उन्हें भागने के लिए मजबूर ही कर देता है। Did you guys hear that? You guys? Come on. Oh shit, you guys look. You getting this? Trevor, come back here. Trevor, get away from there. Trevor, stop. Oh
हम लोग देख सकते हैं कि एक घोड़े जैसी कुर्सी जो कि बच्चों के लिए होती है वह अपने आप ही हिल रही है। स्टॉप कहने पर वह स्टॉप हो जाती है और उसी वक्त हम एक लड़की को देख सकते हैं जो कि अपने बाल काटते हुए एक बेड पर बैठी हुई है और उसी वक्त वह लड़की भूतनी में बदल जाती है और यह सब देख के वह लोग बहुत ज़्यादा डर जाते हैं। आज की हमारी आखिरी वीडियो एक शॉर्ट क्लिप है और अगर इस वीडियो ने आपको नहीं डराया तो आप मेरा नाम बदल सकते हैं। Halo, gimana kalian? Gimana kamu? Gajah आज की वीडियो इधर ही ख़त्म होती है। कैसा लगा हमारा पहला फाड़ू एपिसोड मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें ताकि मेरी वीडियो वायरल हो जाए और मैं आपको ऐसे ही डराता रहूं। अब मैं आपको मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।